अगर आप भी एज़मा, खांसी या सांस लेने में दिक्कत जैसी परेशानियों से सफ़र कर रहे हैं, तो ऐसे में ये 2 होम रेमेडीज़ आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगी। नंबर फर्स्ट है आपकी तुलसी एंड पुदीना। तो तुलसी और पुदीना में ये प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि वो आपकी रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव करने में हेल्प करती है। इसको आपको लेना कैसे है, आपको तुलसी और आपको पुदीना के जो पत्ते हैं उसको बॉईल करना है और उसका काढ़ा बना के आप दिन में 2 बार लीजिए, तो इससे आपकी कंप्लेंट्स काफ़ी हद तक कम होगी। सेकंड है आपका गार्लिक, यानी कि लहसुन। तो लहसुन का सेवन भी काफ़ी बेनिफिशियल रहता है एज़मा के केस में। ये आपके एयरवेज की इन्फ्लेमेशन को कम करता है। मॉर्निंग में खाली पेट आप 2 से 3 रॉ अगर लहसुन लेंगे तो इससे भी आपकी एज़मा की कंप्लेंट्स में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। थैंक यू।